गुड मॉर्निंग स्टूडेंट। आज हम दूसरे इकाई की 5वीं कविता बसंत गीत ये पढ़ने जा रहे हैं। प्रस्तुत कविता के कवि चंद्र प्रकाश चंद ऐसे इनका परिचय है। कविवर चंद्र प्रकाश चंद बसंत ऋतु के आगमन पर प्रकृति में होने वाले परिवर्तनों का वर्णन इस कविता में कर रहे हैं। इस ऋतु में जिधर भी दृष्टि जाती है चारों ओर सौंदर्य, सुगंध, उल्लास का वातावरण रहता है। यह कवि ने इस कविता में वर्णन किया है। सर्वप्रथम मैं आपको कविता का पठन करके बताऊंगी, फिर दो लाइन आपको उसका अर्थ समझाऊंगी। तो सबसे पहले कविता देखो। सजी आयो रे ऋतु बसंत सजी आयो, अज गाओ रे ऋतु बसंत सजी आयो। कली कली करत कलोलम, कुसुम मन मंद मंद मुस्कुरायो। गुन गुन गुनगुन गुजे मधुप गन, मधु मकरंद चुरायो। सजी आयो रे ऋतु बसंत सजी आयो, अज गाओ रे ऋतु बसंत सजी आयो। बन बन बाग बाग बगियन में, सुहनी सुगंध उड़ायो। ठुमकी ठुमकी मयूरा नाचत, गीत कोयलिया गाओ। सजी आओ रे ऋतु बसंत सजी आयो, अज गाओ रे ऋतु बसंत सजी आयो। पीली पीली सरसों फूली, अरुबोर अमवा पे छायो। हरी हरी मटर बिछोने, ऊपर अमित रंग बरसायो। सजी आयो रे ऋतु बसंत सजी आयो, अज गाओ रे ऋतु बसंत सजी आओ। इस प्रकार की ये कविता की पंक्तियाँ है। देखो, बसंत ऋतु के आने से वातावरण कैसे प्रसन्नमय होता है, इस कविता के द्वारा हम पढ़ रहे हैं। देखो, पहले दो लाइन, सजी आयो रे बसंत ऋतु बसंत सजी आयो, अज गाओ रे ऋतु बसंत सजी आयो। ये पंक्तियों में कवि ने कहा है कि बसंत ऋतु सज धज कर आ गई है, सब बसंत के गीत गाओ। बसंत ऋतु सज धज कर आया है, इसीलिए सबको उसके गीत गाना है। उसके गीत गाकर हमें उसको प्रसन्न करना है, जैसे उसके आने से हम प्रसन्न होते हैं। कली कली करत कलोल कुसुम मन मंद मंद मुस्कुरायो। गुन गुन गुनगुन गुजे मधुप गन, मधु मकरंद चुरायो। कलियाँ क्रीड़ा कर रही है, मीन्स कलियाँ खिल रही है, वो खेल रही है। फूल ऐसे लग रहे हैं मानो मंद मंद मुस्कुराए हैं। जो फूल खिले हैं वो मन ही मन मुस्कुरा रहे हैं, मंद मंद मुस्कुराए हैं, मीन्स चुपके से, धीरे धीरे से, हल्के से मुस्कुरा रहे हैं। और उनके गोल गोल जो भौरे हैं वो गुनगुन गुजार कर रहे हैं, और इधर उधर से उड़कर फूलों का रस पी रहे हैं। जो भौरे हैं वो फूलों के गोल गोल गुनगुन कर रहे हैं और उनका फूलों का रस पी रहे हैं, ऐसे कवि ने यहाँ कहा है। आगे, सजी आयो रे ऋतु बसंत सजी आयो, अज गाओ रे ऋतु बसंत सजी आयो। बसंत ऋतु सज धज कर आया है, हम सबको उसके गुणगान करने हैं, उसके गाने बोलने हैं, उसका गाने बोलकर स्वागत करना है। बन बन बाग बगियन में, सुहनी सुगंध उड़ायो। ठुमकी ठुमकी मयूरा नाचत, गीत कोयलिया गाओ। देखो, वनों में, बागों में, बगीचों में क्या है, मनमोहक सुगंध उठ रही है। मोर उसकी आहट सुनकर ठुमक ठुमक नाच रहा है, और कोयल भी अपने मधुर गाने बोल रही है। बगिया में फूलों के बहरने से क्या हुआ है, सुगंध उड़ रही है। ये सुगंध चारों ओर बगिया के फैल रही है, और जो बसंत ऋतु की आहट है उसकी आहट सुनकर मोर भी खुशी से नाच रहा है, कोयल गाने गा रही है। सज आयो रे बसंत ऋतु सजी आयो, अज गाओ रे ऋतु बसंत सजी आयो। देखो, बसंत ऋतु आ गया है और सब जन बसंत ऋतु के गाने गा रहे हैं। और बसंत ऋतु आने से कवि हमको कहते हैं, बसंत ऋतु का स्वागत करने के लिए तुम भी
बसंत ऋतु के गाने गाओ। पीली पीली सरसों फूली, अरु बोर अमवा पे छायो, हरी मटर बिछो ऊपर अमित रंग बरसायो। खेतों में हर तरफ सरसों के पीले पीले फूल खिले हैं, हमें दिखाई पड़ रहे हैं। आमों पर बोर आ गए हैं, आमों पर बोर आ गए यानी आम, जो वृक्ष है, आम का पेड़ है, उस पर फूल आ गए हैं। अभी आम के फूल आने में शुरुआत हो गई है। मटर फलियाँ इतनी अधिक है कि ऐसा लगता है मानो किसी ने हरा बिछोना बिछा दिया है। मटर की फलियाँ हमें चारों ओर बिखरी पड़ी दिखाई दे रही है। हमें हरी हरी वो मटर की फली चारों ओर दिखाई दे रही, और उस पर बहुत से रंग बरसा दिए हो। देखो, सजी आयो रे ऋतु बसंत सजी आयो, अजिगाओ रे ऋतु बसंत सजी आयो। फिर से कवि एक बार कहते हैं कि इस बसंत ऋतु का स्वागत, बसंत ऋतु अब सज धज कर आया है, तो हमें इस ऋतु का स्वागत अपने बसंत गीत से करना है। तो सभी को फिर से एक बार कवि कहते हैं कि बसंत ऋतु के गाने गाओ। इस प्रकार से ये कविता और उसका अर्थ है। तो आपको ये अच्छे से सुनना है और आपको अच्छे से अंडरस्टैंड करना है, और जो आपको एक्सरसाइज मिलेंगी वो आपको सॉल्व करनी है। धन्यवाद।